फिर आई है। क्या मतलब यहाँ से नहीं निकल रहा? ओए बहुत सड़ी गल है, पानी गहरा है माता। ओए हट भेंचो। रुक जा रुक जा आगे निकल माता। ये बहुत सड़ी गल है, कहाँ घुसे रे? तो भाई चप्पल को सही बात चोट मार रही है भाई। अबे घुस गई फिर।